दुख दुख बसंत सरीखे आते थे, पत्तों के बीच से झांकते थे बौर आम के। कहीं अमलतास कानों में पीले झुमके झुलाता, सकुचाया अशोक अपनी लाली छिपाता, धीरे धीरे बसंत की तरह खिलता था। दुख पूरे मौसम जिया जाता था, घूंट घूंट पिया जाता था, कड़वा कसैला तीखा दुख। बारिश की पहली फुहार सा सोंधा सोंधा दुख, बड़ी देर तक रचा बसा रहता रोम रोम में। दुख उत्सव हुआ करता था। मृत्यु अवश्यंभावी है, पर वो आने से पहले संदेश दिया करती थी। उसकी बाट जोहते डर तो लगता, असहाय सा लगता, पर धीरज के साथ। भीषण आंधी के बाद टूटी डालियों वाले पेड़ सरीखे धीरे धीरे कांपते थिरा जाते थे एक दिन, और दुख स्मृतियां बनकर वक्त बेवक्त खिला करते थे। दुख अभाव तो लाते, पर समृद्ध भी करते थे। बेहतर मनुष्य बनाने का जरिया थे दुख। सांत्वना, दिलासा, ढांढस, सहानुभूति, श्रद्धांजलि, शोक सार्थक शब्द हुआ करते थे। कमजोर फुसफुसाती ध्वनियां भर नहीं। दुख की भी एक संस्कृति हुआ करती थी, एक सलीका हुआ करता था। बीच बाजार भरी भीड़ में अचानक निर्वस्त्र करके अकेला छोड़ देने वाला आताताई दुख न चीखने देता है, न रोने देता है, न कहने देता है, न सहने देता है, न बहने देता है। बर्फ की चट्टान सा सड़क के बीचों बीच कतरा कतरा पिघलने और भाप बनकर उड़ जाने के लिए संवलाए आसमान के नीचे अनाथों सा छोड़ देता है। ये दुख नहीं हो सकता, ये तो यातना है। निरंतर उधेड़ते घावों का एक अंतहीन सिलसिला, जो मुर्दा घरों के ठंडे गलियारे से होते हुए अलाव सरीखी जलती चिताओं के बीच या कब्रिस्तान के दलदल में असहाय डूबने के लिए नितांत अकेला छोड़ देता है। अर्थहीन शब्द, भावहीन चेहरों, सांत्वनाहीन समय में अभिशाप सा उतरा दुख, इससे पहले कि पूरी मानवता पर भारी पड़े। आइए मरघट सी इस दुनिया को प्रार्थना घरों में तब्दील करें। इस प्रायश्चित बेला में हाथ जोड़कर नहीं, हाथ पकड़कर एक दूसरे का यकीन दिलाएं कि हम अकेले नहीं, और धीरे धीरे यातना भरा दुख सांत्वना में बदल जाएगा। फिलहाल इस भयावह अंधेरे में लोगों को एहसास दिलाते रहें कि सभी सोए नहीं हैं, कुछ हैं जो अब भी जाग रहे हैं।